भाई ये सारे आइटम है सिर्फ 4500 रुपए में। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हो, सिर्फ 4500 रुपए में फ्रिज दे दूंगा भाई। स्टार्टिंग हमारे पास 4500 रुपए में है। डबल डोर 5 स्टार में सैमसंग और भी माल पड़ा हुआ है, वो भी रेडी नहीं है, अभी रेडी होगी जो माल लगा हुआ है वो दिखा रहा हूँ। 4500 रुपए में सिर्फ स्टार्टिंग फ्रिज भी। तो भाई लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, यूट्यूब पे जाके देख लो, मनीष चौधरी नाम से चैनल है हमारा, उसमें पूरा लिंक डाल देता हूँ आपको, उसमें सब कुछ डिटेल आ जाएगी कि हमारे पास क्या क्या माल है, कितनी